अपनी कार्रवाई की है। और देखिए दुकानों के बाहर आप देखिए जो बनाए गए हैं, ये देखिए तो मलबा आपको हर तरफ जो है वो नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर अब अगर आप देख पाएँ तो ये जो कुछ मैं कहूँगा जी जो सीढ़ियाँ बनाई गई थी दुकानों के बाहर, इनको नहीं तोड़ा गया। अभी आपने देखा, ये देखिए ये बताने आए हैं एक्शन साहब की ये पोल के बाहर का एरिया जो है वो तोड़ा जा रहा है। तो मैंने आपको दिखाया है कि हमने पीडब्ल्यूडी के जो अधिकारी हैं उनसे बात